मेरे YouTube चैनल में खैर मकदम, मुझे उम्मीद है कि आप ठीक हैं। उस वीडियो में मैं आपको SSB 5 दिन के शेड्यूल के बारे में बताऊंगा और आप ISSB की मुकम्मल तैयारी शुरू कर देंगे। आइए हम उस वीडियो को शुरू करें। ये ISSB 5 days schedule. On arrival day there will be your number 1, reception number 2, checking of documents number 3. Allotment of ID, chest numbers number 4, photographs number 5, administration staff's address number 6, completion of board questionnaires. आमद के दिन आपका होगा नंबर 1, इस्तकबाल नंबर 2, दस्तावेजात की जांच पड़ताल नंबर 3, शनाख्ती नंबर, सेना नंबरों की अलाटमेंट नंबर 4, तस्वीर नंबर 5, एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ का खिताब नंबर 6, बोर्ड के सवालनामे की तकमील। On first day there will be opening addressing by a deputy president. Intelligence tests consists of number 1. Word association test number 2. Mechanical aptitude test number 3. Sentence completion test in English number 4. Sentence completion test redo number 5. Picture story number 6. Pointer story number 7. Merits and demerits. पहले दिन नायब सदर का इफ्तिताही खिताब होगा, इंटेलिजेंस टेस्ट पर मुश्तमिल होता है। नंबर 1 वर्ड एसोसिएशन टेस्ट, नंबर 2 मैकेनिकल एप्टीट्यूड टेस्ट, नंबर 3 अंग्रेजी में जमीलों की तकमील का टेस्ट, नंबर 4 सजा की तकमील का टेस्ट, उर्दू नंबर 5 तस्वीर की कहानी, नंबर 6 पॉइंटर की कहानी, नंबर 7 खुबियां और बर्ताव। On second day there will be opening addressing by a GTO president. Number 1. Briefing number 2. Indoor tasks number 3. Group discussion number 4. Group planning number 5. Outdoor tasks number 6. Progressive group task PGT number 7. Half group task HGT number 8. Interviews. दूसरे दिन GTO के सदर का इफ्तिताही खिताब होगा, नंबर 1 ब्रीफिंग, नंबर 2 इंडोर टास्क्स, नंबर 3 ग्रुप डिस्कशन, नंबर 4 ग्रुप प्लानिंग, नंबर 5 आउटडोर टास्क, नंबर 6 प्रोग्रेसो ग्रुप टास्क PGT, नंबर 7 आधा ग्रुप टास्क HGT, नंबर 8 इंटरव्यूज। ऑन थर्ड डे देयर विल बी योर नंबर 1 Individual obstacles number 2, command task number 3, final group task FGT number 4, interviews leftovers. तीसरे दिन आपका होगा नंबर 1 इंफरादी रिकावटें, नंबर 2 कमांड टास्क, नंबर 3 फाइनल ग्रुप टास्क FGT, नंबर 4 इंटरव्यू बचा हवा। On fourth day there will be Number 1. Conferences Number 2. Preparation of all the results Number 3. Dispersal of candidates. चौथा दिन होगा, नंबर 1. कॉन्फ्रेंसी, नंबर 2. तमाम नतीज की तैयारी, नंबर 3. उम्मीदवारों को मंत्र करना. Psychological tests. These tests include intelligence and personality tests and are held on the morning of the first day. इल्मा टेस्ट, उन टेस्टों में जहानत और शख्सियत के टेस्ट शामिल हैं और ये पहले दिन की सुबह मनाफ्त होते हैं। आउटडोर टेस्ट अ ग्रुप टेस्ट, इन ग्रुप टेस्ट द कैंडिडेट्स आर पुट थ्रू अ नंबर ऑफ स्टैंडर्डाइज्ड सिचुएशंस टू फाइंड आउट द डिग्री ऑफ ऑफिसर लाइक क्वालिटीज इन अ कैंडिडेट, फॉर एग्जांपल टीम स्पिरिट, initiative, resourcefulness, etc., and whether the candidate's personality fits him for a practical role that an officer has to play in the armed forces. Outdoor test, group test hain. Group test mein umidwaron ko afsaron ki degree ke bare mein maloom karne ke liye mutaddid moyari halaton mein rakha jata hai, jaise umidwar mein khususiyat jaise team roh, aqdam, वसाइल वगैरह और क्या उम्मीदवार की शख्सियत उसको अमली किरदार के लिए फिट बैठती है जो किसी अफसर के पास है, मुसलह फवाज में खेलना। For these tests, the candidates are divided into groups. The tests include group discussion. Informal discussions are conducted in a group on given subjects. Group planning. A group plan for a given problem on the model is to be evolved. Group tasks. Three group tasks are conducted in which candidates are presented practical situation and left to solve these.
Normally these comprise obstacles over which the group is required to carry objects of sufficient bulk and weight. उन टेस्टों के लिए उम्मीदवारों को ग्रुपों में तकसीम किया गया है टेस्ट में शामिल हैं। ग्रुप डिस्कशन दिए गए मजामीन पर एक ग्रुप में गैर रस्मी गुफ्तगु की जाती है ग्रुप प्लानिंग मॉडल पर दी गई दुश्वारी के लिए एक ग्रुप प्लान तैयार किया जाना है ग्रुप टास्क ग्रुप के तीन काम अंजाम दिए जाते हैं जिनमें उम्मीदवारों को अमली सूरत हाल पेश की जाती है और उनको हिल करने के लिए छोड़ दिया जाता है आमतौर पर उन रिकावटों पर मुश्तमिल है जिन पर ग्रुप को जरूरत से ज्यादा वजन और वजन ले जाने की जरूरत होती है कमांड टास्क्स ईच कैंडिडेट इज इन टर्न अपॉइंटेड द कमांडर ऑफ द ग्रुप एंड गिवन अ प्रैक्टिकल टास्क रिक्वायरिंग सेवरल मेन इंडिविजुअल ऑब्स्टिकल्स Simple obstacles which a candidate is required to tackle. Command tasks, हर उम्मीदवार के नतीजे में ग्रुप का कमांडर मुखर होता है और इसे एक अमली टास्क दिया जाता है जिसमें मुतअद्दिद अफराद की जरूरत होती है इनफरादी रिकावटें आसान रिकावटें जिनसे निमटने के लिए उम्मीदवार की जरूरत होती है Interviews, interviewer assesses the candidates in an informal and objective manner. The questions would mainly pertain to the candidate's life, academics, awareness and general aspects requiring the candidate's views. जरूरत इंटरव्यूज इंटरव्यू लेने वाले उम्मीदवारों का गैर रस्मी अंदाजा लगाता है और मारूजी अंदाज सवाल बुनियादी तौर पर होंगे उम्मीदवार की जिंदगी माहिरीन तालीम शोर से मुतालिक है और आम पहलू जो उम्मीदवारों के ख्यालात की What is ISSB? ISSB stands for Inter Services Selection Board, the board who selects future officers for armed forces of Pakistan to serve their beloved motherland. ISSB क्या है? ISSB का मतलब Inter Services Selection Board है, बोर्ड जो मुस्तकबिल के अफसरान का इंतखाब करता है पाकिस्तान की मुसलह फवाज के लिए अपने प्यारे मादर वतन की खिदमत के लिए Like and subscribe for more preparation videos and latest updates.